हाय गाइस, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Redmi Note 5 Pro के Xiaomi.u के 20.12.2 वर्जन के बारे में, जिसका यहाँ पे न्यू अपडेट आया है प्रीतीश की तरफ से। तो ये बिल्ड है प्रीतीश की तरफ से जो आया है उसका मैं रिव्यू करने वाला हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैं शेखावत के बिल्ड का जो है रिव्यू कर चुका हूँ, जो कि सुबह ही मॉर्निंग में आपको मिल गया होगा। एंड यहाँ पे हम बात करते हैं क्या कुछ जो है चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं और यहाँ पे जो है परफॉर्मेंस कैसी है उसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करेंगे। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना, और अगर आप नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लें, ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अपलोड करूँ आप सबको नोटिफिकेशन मिल जाए। सबसे पहले बात करते हैं माई डिवाइस की। तो यहाँ पे MIUI वर्जन है जो कि MIUI 12.3 बाय Xiaomi.u प्रीतीश सिंह एंड 20.12.2 वीटा हमें देखने को मिल जाता है। चलते हैं ऑल स्पेक्स के अंदर। तो यहाँ पे एंड्रॉइड 10 हमें मिल जाता है। सिक्योरिटी पैच जो है 1 दिसंबर 2020 की है। वर्जन आपको वही देखने को यहाँ पे मिल जाता है जो कि ऑलरेडी बता चुका। यानी यहाँ पे कर्नल हमें डेजर्ट ईगल का वर्जन 8 मिल जाता है। और कंट्रोल सेंटर की अगर हम बात करें तो कंट्रोल सेंटर के अंदर आपका जो है वाईफाई प्लस हॉटस्पॉट सेम टाइम पे वर्किंग है, जैसे कि आप देख सकते हो। इनेबल करने के बाद ये जो है काम कर रहा है। परफॉर्मेंस मोड आपको यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे जो है बैकग्राउंड इस बार थोड़ा सा आपको अलग देखने को मिलता है। पहले जो है ट्रांसपेरेंसी बैकग्राउंड जो वॉलपेपर था उसके हिसाब से देखने को मिलता था, लेकिन इस बार जो है बैकग्राउंड वाइट सा आपको देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो आप ये चीज़ अगर नोटिस की तो मुझे ज़रूर बताना। यानी यहाँ पे जो है वॉल्यूम पैनल पे अब जो है एसेंट कलर जो है अप्लाई हो रहा है बिल्कुल इस तरीके से, इस अपडेट से आप यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो। और पावर मेन्यू जो है बिल्कुल लेटेस्ट वाला ही आपको देखने को यहाँ पे मिलता है। और रीसेंट की अगर हम बात करते हैं तो रीसेंट तो आपको बिल्कुल स्मूथ मिलता है और पहले से बेटर हुआ इस अपडेट में। यहाँ पे एनिमेशन जो है काफ़ी स्मूथ मिल जाते हैं। और अगर हम बात करें रैम की तो 1.8 या 1.9 GB के करीब अवेलेबल में मिल जाता है। और कॉलिंग की बात करें तो वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉलिंग भी वर्किंग है। वाईफाई कॉलिंग जो है काम नहीं करता। और यहाँ पे साउंड का जो इशू चल रहा था ये जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से फिक्स हो चुका है। मैं ईयरफोन पे भी चेक किया, ये जो है फिक्स है। और स्पीकर पे भी चेक कर लिया, कोई भी दिक्कत फिलहाल मुझे नहीं मिल रही है और रिंगिंग में भी प्रॉब्लम नहीं है। फिलहाल इस अपडेट में जो है यहाँ पे प्रीतीश की तरफ से ये जो है फिक्स हो चुका है। और अगर हम यहाँ पे बात करें कैमरे की तो कैमरा MIUI का जो कि आपका बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है, पोर्ट्रेट मोड हो गया। और अब वीडियो क्वालिटी की अगर बात करें तो वीडियो क्वालिटी भी आपके जो है सेम ही मिलती है 4K 30 FPS तक की। और Gcam भी बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है। और इस Gcam की वीडियो भी आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप देख लेना। एंड यहाँ पे बाकी एप्लीकेशन तो सभी लेटेस्ट पहले वाले मिलते हैं, हेल्थ हो गया, नोट्स हो गया। एंड वेदर की बात करें तो इस अपडेट में वेदर के अंदर फोरकास्ट जो है यहाँ पे प्रॉब्लम कर रहा था, उसको फिलहाल इस अपडेट में फिक्स कर दिया गया था। आपको प्रॉब्लम अब नहीं करेगा यहाँ पे। और सिक्योरिटी की अगर हम बात करते हैं तो सिक्योरिटी का जो क्लीनर है यहाँ पे आपका जो एनिमेशन देखने को मिलता है ये बिल्कुल चेंज हो चुका है और पहले से काफ़ी फास्ट भी हो गया। स्कैन करने में ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं लगता, काफ़ी ज़्यादा फास्ट यहाँ पे अब आपको ये देखने को मिल जाता है। अगेन मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो ये काफ़ी फास्ट जो है स्कैन कर ले रहा है, डिटेक्ट कर ले रहा है यहाँ पे। तो जो है काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे जो है ये काफ़ी इंप्रूव हो चुका है पहले से। और गैलरी आपकी सेम ही मिलती है, यहाँ पे आपको PDF क्रिएट करने के लिए मिल जाता है। और फिल्टर एंड स्काई देखने को यहाँ पे मिलता है। और अगर हम बात करें यहाँ पे क्रोम जो है तो क्रोम आपका जो है यहाँ पे प्री इंस्टॉल इस बार नहीं है, आपको अलग से इंस्टॉल करना पड़ेगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें टूल्स की तो FM आपका बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पे मैं चेक कर चुका, ये जो है बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है, आपको दिक्कत यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी FM में। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करें तो ये जो है आपका यहाँ पे मिल जाता है करीब 100 Mbps तक का क्वालिटी, इंटरनल साउंड एंड फ्रेम रेट जो है 30 FPS देखने को मिल जाता है। और अगर अब बात करें प्ले स्टोर की तो प्ले स्टोर तो आपका बिल्कुल ही सर्टिफाइड आपको मिल जाएगा। यहाँ पे सेफ्टी नेट पास मिल जाता है। और यहाँ पे जो है बैंकिंग ऐप आराम से आप यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। और देखोगे तो यहाँ पे एनिमेशन जो है पहले से काफ़ी बेटर देखने को मिलने वाला था। ये अपडेट जो है आपको स्मूथ मिलने वाला है, जिसका भी आएगा इस बार, आगे के जो भी अपडेट्स आप बाकी रोम्स के आएंगे स्मूथ ही आपको देखने को मिलेंगे इस बार। एंड अगर हम बात करें सेटिंग्स की तो यहाँ पे कास्ट जो है आपको देखने को वर्किंग है बिल्कुल। एंड लॉक स्क्रीन आप देखोगे तो चेंज एंड नेम आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है हटा दिया गया है, यहाँ से नेम भी चेंज है। एंड बाकी सारी चीज़ें तो आपको जो है सेम ही मिलने वाली है यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हैं। एंड डिस्प्ले के अंदर आपका यहाँ पे जो जैसा कि डार्क मोड काम कर रहा है, रीडिंग मोड वर्किंग है। एंड कलर हमारा बिल्कुल इस तरीके से फिक्स है, तो कलर में भी आपको प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। नीचे आपको अलाउ ऑल रोटेशन मिल जाता है। साउंड के अंदर आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट में MI साउंड एनहांसर मिल जाता है जो कि वर्किंग है। और नोटिफिकेशन के अंदर आपको फिलहाल कोई भी चेंजेस नहीं मिलता। यहाँ पे आपकी सारी चीज़ें जो है सेम ही देखने को मिलने वाली, जैसे कि आप देख सकते हो स्मार्ट होम हो गया, लॉक स्क्रीन एंड स्टेटस बार हो गया, सारी चीज़ें आपको जो है सेम ही मिलती है। एंड होम स्क्रीन के अंदर आपको जो है यहाँ पे अरेंज आइटम इन रिसेंट मिल जाता है। और वॉलपेपर देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आपको सुपर वॉलपेपर मिलता है। फिलहाल तो यूजलेस ही है, लेकिन आपको इन दोनों के डिस्क्रिप्शन में लिंक फिर भी दे दूंगा।
एंड यहाँ पे थीम्स आपका जो है मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आपकी सारी चीज़ें जो है सेम ही है। थीम स्टोर भी आपको जो है चाइनीज़ वाला ही देखने को मिलेगा। और सिक्योरिटी में तो फिलहाल सारी चीज़ें वर्किंग है। और प्राइवेसी प्रोटेक्शन के अंदर भी इस अपडेट में एक चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। चेंज तो नहीं है, बाकी फिक्स है यहाँ पे। तो जैसे कि वर्चुअल आईडी जो थी आपको देखने को मिलती थी, ये पहले ऑफ करने में दिक्कत होती थी यहाँ पे, तो ये जो है यहाँ पे फिक्स कर दिया गया था। आराम से इसको आप ऑफ एंड ऑन कर पाएंगे तो आपको दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। एंड यहाँ पे अगर हम बात करते हैं बैटरी की, तो बैटरी का आपका जो यहाँ पे रीडिज़ाइन किया गया है तो आपको मिल ही जाता है। बैटरी के अंदर भी आपको टेम्परेचर एंड बाकी सारी चीज़ें सेम ही मिलती है। ऐप्स के अंदर भी सारी चीज़ें वर्किंग है। लैंग्वेज आपको इंडोनेशियन मिल जाता है, रीजन आप चेंज कर पाओगे। और यहाँ पे जेस्चर आप देख सकते हो, फिलहाल आपको ये दिक्कत नहीं देता। और नेविगेशन बटन भी जो है बिल्कुल इस तरीके से काम करे, तो फिलहाल आपको जो है रोम ये काफ़ी स्मूथ मिल जाता है। जेस्चर एंड नेविगेशन बार भी आपका स्मूथ है। और स्वाइप आप गूगल असिस्टेंट की बात करें तो गूगल जो है इस अपडेट में रिमूव है, तो आपका ये काम नहीं करेगा। तो गूगल जो है इंस्टॉल कर लेना प्ले स्टोर से। एंड बाकी सारी चीज़ें तो आपको सेम मिलती है। नोटिफिकेशन लाइट जो कि वर्किंग है। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे स्क्रीन टाइम की, तो स्क्रीन टाइम के अंदर अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे आपको जो है फोकस मोड मिल जाता है। एंड स्पेशल फीचर्स के अंदर भी गेम टर्बो एंड बाकी सारी चीज़ें सेम है। और नीचे भी हमारा जो है सेम मिल जाता है। और बात करें यहाँ पे एसेंट कलर की, तो उसको इनेबल करने के लिए सिंपली आप ऑल स्पेक्स में आ करके यहाँ पे MIUI वर्जन पे 7 टाइम टैप करना, आपका जो है यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स के अंदर डेवलपर ऑप्शन जो है इनेबल हो जाएगा। और सिंपली आपको डेवलपर ऑप्शन में बिल्कुल नीचे आना है और यहाँ पे अपना एसेंट कलर आपको जो भी सिलेक्ट करना है, आप इनमें से कोई से भी सिलेक्ट कर सकते हो। आप फिर उसके बाद जो है रिबूट कर देना, तो ये सभी जगह जो है अप्लाई हो जाएगा, तो आपको दिक्कत नहीं होगी यहाँ पे। फिलहाल मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ, आप जो है जो भी आपको पसंद हो सिलेक्ट कर लेना। एंड यहाँ पे AnTuTu बेंचमार्क स्कोर जो है मिलता है 1,48,798 मिलता है, जो कि ऑलमोस्ट सेम ही मिल जाता है प्रीवियस बिल्ड के मुकाबले। एंड यहाँ पे अगर हम बात करें गेम टर्बो की, तो विजुअल इनहेंसमेंट मिल जाता है। और ग्राफिक हमें यहाँ पे जो देखने को मिलती है, स्मूथ पे 90 FPS एंड बैलेंस पे हाई, HD पे भी हाई, हम यहाँ पे जो है स्मूथ सेलेक्ट कर लेते हैं। और PUBG परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो काफ़ी ज़बरदस्त जो है परफॉर्मेंस आपको इस अपडेट में मिलने वाली है। टच रिस्पॉन्स हो गया, लास्ट तक भी आप मैच में जाते हो तो भी जो है आपको यहाँ पे लैग देखने को नहीं मिलता। मैं खुद यहाँ पे लास्ट तक इस मैच में खेला था, तो परफॉर्मेंस जो है यहाँ पे काफ़ी इंप्रूव आपको देखने को मिलेगी इस अपडेट में। तो पहले के मुकाबले जो है काफ़ी आपको मिलने वाली है। और यहाँ पे टच रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है और लैग जो है ना के बराबर ही आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप गेमिंग रोम ढूंढ रहे थे तो फिलहाल अभी के लिए तो इस अपडेट पे आ सकते हो, लेकिन बाकी रोम सभी देखते हैं किस तरीके से रहती है। और अगर आप लोगों में से किसी का अगर जवाब रहता है रेजर की कैसा है रेजर, फिलहाल के लिए मैं आपको बता दूं कि रेजर से आपको जो है अभी के लिए जो है रेजर से बेटर ही परफॉर्मेंस आपको मिलेगी इस अपडेट में। Xiaomi U के आगे के अपडेट बाकियों का देखते हैं किस तरीके से रहता है, लेकिन अभी की अगर बात करूं तो अभी जो है आपको Xiaomi U बेस्ट रहेगा गेमिंग के लिए। एंड परफॉर्मेंस भी अच्छी है और बैटरी बैकअप तो अच्छी आपको मिल ही जाएगी। तो फिलहाल आपके लिए अब कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। मैं अपना जो है सजेशन आपको दे दिया हूँ, तो आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो एक बार ट्राई करना Xiaomi U प्रीतिश का बिल्ड, और फिर आप लोग मुझे बताना यहाँ पे कि आपको जो है परफॉर्मेंस कैसी मिली है, क्योंकि मैं यहाँ पे खेला लास्ट तक और परफॉर्मेंस जो है काफ़ी अच्छी मुझे मिली है। यहाँ पे पहले के मुकाबले जो है यहाँ पे ये काफ़ी इंप्रूव हो चुका है और यहाँ पे जो है आपको काफ़ी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस मिलेगी इस अपडेट में। तो आप जो है ट्राई करो और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि मैं जो बोला था तो है या नहीं है। तो आप लोग अपना भी ओपिनियन मुझे दे देना। तो बस यही सारी चीज़ें आज की वीडियो में। और अगर आप नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लें, ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अपलोड करूँ आप सबको नोटिफिकेशन मिल जाए। और आगे अभी हम देखेंगे कि बाकी रोम्स जो है किस तरीके से परफॉर्मेंस देते हैं फिलहाल इस बिल्ड में, क्योंकि ये बिल्ड जो है स्मूथ भी है काफ़ी। तो बस आज की वीडियो इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।